दोस्तों चलते फिरते अगर आपको चाहिए कन्फेक्शन शॉप तो भी आपको बना के हम देंगे, या आपको चाहिए बर्गर के लिए या फास्ट फूड के लिए तो भी बना के हम आपको देंगे। और आपको चाहिए कनॉट प्लेस जैसी अच्छी लोकेशन पे, शानदार हॉट लोकेशन पे चाहिए 5 स्टार पान के शौक, वो भी बना के हम आपको देंगे। और अगर आप हैं साउथ इंडियन खाने के शौकीन, इडली डोसा अगर आपको चाहिए तो भी हम आपको बना के देंगे। और अगर आपको चाहिए थाली वाला कॉन्सेप्ट नॉर्थ इंडियन तो भी फूड कार्ट बना के हम आपको देंगे। तो दोस्तों नीचे नंबर चल रहे हैं, वेबसाइट का लिंक है, आप जितना जल्दी हो सके कॉल कीजिए और आप सुनहरा भविष्य चुनिए।